अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हाफिज़ इमरान ब्लॉगर। एक नई वीडियो नए ब्लॉग के साथ। तो तेज़ आंधी चल रही है आ रही है, तो मैं आपको दिखाऊंगा आम की बाग को कितना नुकसान हुआ और कैसे हवा चल रही है। ख़तरनाक आंधी आती हुई बाग की फसल को नुकसान पहुंचने वाला है। अगर ये आंधी आई तो बाग की फसल को बहुत नुकसान पहुंचेगा। ये देखें, बादल ही बादल और साथ में गर्द आलूद मट्टी भी इतनी है। आंधी चलती हुई, ये देखें। अल्लाह ताला अपने हिफ्ज़ ईमान में करम नवाजी फरमाए। ये देखें, इतना बहुत बड़ा तूफान आने जा रहा है। ये देखें, अल्लाह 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 अल्लाह। तकरीबन 100 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से ये आंधी आ रही है। ये देखें, बहुत ही तूफान। अल्लाह माफ़ करे। ओहो, दरख्त ऊपर से नीचे होने जा रहे हैं। ये देखें, लटकते हुए। आपको आवाज़ भी आ रही होगी हवा की चलती हुई, हवा का शुमार। आंधी इस वक्त फुल अपने जोश और खरोश में आ रही है। ये देखें, हर तरफ मट्टी ही मट्टी नज़र आ रही है। इतनी मट्टी धूल उड़ी हुई है यहाँ पे, क्योंकि कम अज़ कम 100 फी किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से ये हवा चल रही है। हवा की आवाज़ भी आ रही है, आपको आ रही होगी। ये देखें,
शाखें हिलती हुई, टीनियाँ नीचे ऊपर नीचे हो रही है। आम की फसल का आंधी से बहुत ज़्यादा नुकसान। ये देखें, आम आपको नज़र आ रहे हैं, हर तरफ आम ही आम नीचे गिरे पड़े हैं। ये देखें, बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। अभी भी चल रही है आंधी। तो ये देखें, आपको मैं दिखा रहा हूँ, आम ही आम पड़े हैं। ये देखें, बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है, इतना आम गिरा पड़ा है। ये आम की फसल को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है इस आंधी ने। बहुत तेज़ी आंधी आई है, यहाँ पे चली है। ये देखें, बड़े बड़े दाने हैं, ये फजूल में बेकार में अब गए। ये देखें, मैं आगे चल के आपको और भी दिखाता हूँ। ये देखें, ये बहुत ज़्यादा नुकसान। चल रही है, ये देखो। ये देखें, आम की फसल को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। अभी भी आंधी चल रही है। और ये देखें, इस तरह से टूटा पड़ा है। मैं आपको दिखाता हूँ करीब से जाके। दरख्त सा, और इतना तेज़ आंधी आई है कि ये टीनी टूट के नीचे आ चुकी है। बारिश भी आ रही है अब, तो मैं करीब से जाके आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये टूटा पड़ा है, इतनी तेज़ आंधी आई है। और ये आम की फसल को नुकसान देखिए।
ये देखें, ये दरख्त टूट चुका है बहुत बड़ा। इतनी तेज़ हवा चली है, इतनी तेज़ आंधी चली है कि क्या बताऊँ आपको, बहुत ज़्यादा नुकसान है उनकी फसल को। ये देखें, ये और एक और दरख्त का टूटा पड़ा है, इतनी तेज़ आंधी चली है। ये देखें, बहुत ही मोटे मोटे लड़े टूटे हैं, इसके टीने जो मोटे मोटे टीने थे वो टूटे हैं। एक तो छोटी टीनी होती है, ये बहुत ही इतनी तेज़ आंधी चली है ना। ये देखें, ये देखें, इतना नुकसान। देखें, ये शायद का छत्ता है। ओहो, ये भी टूटा पड़ा एक और। पूरे बाग में कम अज़ कम 15-20 हैं जो टूटे हैं। ये कामरान भी मेरे साथ भाग के आ गया। ये देखें, ये हमारे घर के करीबी है, तो कामरान भी आ गया मेरे पास, कहता है मैं चाचू के पास जाना है, तो वो मेरे साथ है। ये देखें, ये खड़ा है। तो ये देखें, ये एक और लड़ी टूटी है, यहाँ से टूटी है। ये इसने कल्टी खाई हुई है। ये है लंगड़ा, आज फिर लंगड़ा होया पड़ा है। देखें, ये लंगड़ा होया पड़ा है। ये देखें, लंगड़ा। ये लंगड़ा पड़ा, लंगड़ा।